Hello students, welcome back. And today we are going to take the activities of chapter 5. All the activities that are included in the chapter 5. That is the fundamental unit of life. The fundamental unit of life. First of all, you are having the activity of the onion peel, that you have to stain the onion peel under the safranin or the iodine stain and then visualize it under the compound microscope. Basically, the onion peel activity I'm just going to give a recapitulation of the activity and the activity ke base pe jo bhi question aapko ban sakte hain, either they are subjective, either they are objective, we are going to discuss the conclusions and what is being told in the activity. Theek hai, basically hum yahi discuss karne wale hain. The first activity hai hamari onion peel activity, or we can say onion scales activity. Scale of onion, onion scale activity. First of all, you have to stain the cells that you have scraped out. Ab kya karoge? You have to take the onion, cut into very thin slice. Bahut hi thin lena hai slice, varna aapko under microscope ke andar nahi dekh paoge. Uske baad you have to stain the slice with the help of safranin or iodine solution. स्टेन कौन कौन से यूज हो सकते हैं? सेफ्रनिन एंड आयोडीन सॉल्यूशन. यू हैव टू कीप द सेल मॉइस्ट सो दैट इट डजंट गेट्स डिहाइड्रेटेड. टू प्रिवेंट डिहाइड्रेशन यू हैव टू कीप द सर्फेस ऑफ द सेल मॉइस्ट. स्टेन सेफ्रनिन एंड आयोडीन यूज कर सकते हो. You have to keep the cell moist to prevent the dehydration. Then stain देने के बाद आपको क्या करना है? You have to cover up with cover slip, cover with cover slip and visualize under compound microscope. कंपाउंड माइक्रोस्कोप के अंदर देखने के बाद आपको पता चलेगा, कंपाउंड माइक्रोस्कोप के अंदर देखने के बाद आपको पता चलेगा दैट द सेल इज हैविंग अ बाउंड्री. यू विल बी एबल टू सी अ बाउंड्री एंड विद अ डार्कली स्टेन्ड सेंट्रल पॉइंट. बिलीव मी स्टूडेंट्स, द स्ट्रक्चर एक्चुअली लुक्स identical to this. बिल्कुल ऐसा ही दिखता है. The structure actually looks identical to this. This is the onion peel experiment. Onion peel experiment आपकी activity 5.1 है and this is the first activity. It tells that the cell has a boundary that is known as the cell membrane. In this case, you are not able to visualize the cell membrane and the cell wall properly because you are visualizing it under the compound microscope. Compound microscope is a simple is a kind of microscope. Simple microscope mein sirf ek lens hote hain, compound microscope mein दो लेंस होते हैं. द फर्स्ट वन इज द आई पीस एंड सेकेंड वन इज द ऑब्जेक्टिव लेंस. यहाँ पे एक स्टेज होता है जिसके ऊपर हम स्लाइड रखते हैं. स्लाइड इज ऑलवेज कवर्ड विद द हेल्प ऑफ कवर स्लिप एंड फिर जो लेंस ये हमारी स्लाइड के पास होता है दैट लेंस इज नोन एज द ऑब्जेक्टिव लेंस. जो हमारी आंख के पास होता है दैट लेंस इज नोन एज द आई पीस. तो कंपाउंड माइक्रोस्कोप को कंपाउंड माइक्रोस्कोप इसलिए बोला जाता है बिकॉज इट इज हैविंग टू लेंसेज. ठीक है, this is the structure that is visible
after doing this activity. So what do you conclude from this activity? Conclusion of this activity is, conclusion of this activity is, cell has a outer membrane with highly stained area, dot like structure, and that dot like structure is the nucleus. Most of the part of the cell is empty. Why it is empty? Because that is occurred by the cytoplasm. Most part of the cell is empty. Empty matlab without stain. Without stain matlab cytoplasm. We also conclude from this that the boundaries take up the dark stain. Boundaries take up the dark stain, and nucleus also takes up the dark stain. Cytoplasm takes the lighter stain. Next activity is about staining different types of cells. Different types of cell. These types of cells are first kind, उन्होंने बोला है कि leaf cell. Next kind उन्होंने बोला है that you can stain a root cell, and third kind is the peel cell. Scale नहीं है, scale is the edible part of the onion. Peel है, peel is the non-edible part of the onion जो हम remove करके रख देते हैं, okay? तो इन्होंने बोला है स्टेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स एंड विजुलाइज इट अंडर द माइक्रोस्कोप. व्हाट दे वांट अस टू कंक्लूड फ्रॉम दिस एक्टिविटी, इस एक्टिविटी का कंक्लूजन है, ऑल सेल्स हैव डिफरेंट स्ट्रक्चर, structure means shape and size according to the function they have to perform. According to the function they have to perform. Jo hamare ये वाले प्लांट सेल्स होते हैं, दे आर ऑलमोस्ट सिमिलर इन शेप एंड साइज, बट एनिमल सेल्स का नीचे डायग्राम बनाया गया है, उसमें आपको बहुत सारे काइंड्स ऑफ सेल गिवन है, नर्व सेल, फैट सेल, वाइट ब्लड सेल, रेड ब्लड सेल, एंड देन इट इज ऑल्सो नर्व सेल भी गिवन है उसमें. तो ये क्या बताना चाहते हैं, स्पर्म सेल इज ऑल्सो गिवन देयर. तो ये क्या बताना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं कि प्लांट सेल है, क्योंकि प्लांट्स का काम इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है. या ऑफ कोर्स फर्क पड़ता है कि लीफ सेल ने फोटोसिंथेसाइज करना है, उसका डिफरेंट होगा स्ट्रक्चर, बट स्टिल दे आर नॉट सो मच डिफरेंट इन स्ट्रक्चर्स, दे आर ऑलमोस्ट सिमिलर इन शेप एंड साइज, बिकॉज प्लांट सेल के बारे में हमने पढ़ा कि उनकी फिक्स्ड शेप रहती है, ड्यू टू सेल वॉल प्रेजेंस दे आर रिजिड ऑल्सो, एंड दे डोंट गेट डिस्ट्रॉयड ड्यू टू ऑस्मोसिस बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द सेल वॉल. बट जो एनिमल सेल्स हैं, दे आर फार मोर डिफरेंट from each other in every way. हर organ से, अगर मैं stomach tissue की बात करूँ, stomach cells की बात करूँ, they are very different from the liver cells. हालांकि दोनों का काम क्या होता है, digestion, digestive system में दोनों का काम है, फिर भी stomach और liver cells जो हैं वो एक दूसरे से इतने ज़्यादा different है. White blood cell and red blood cell एक दूसरे से इतने ज़्यादा different है.
स्पर्म सेल एंड एग सेल एक दूसरे से इतने ज़्यादा डिफरेंस है. वाई डिफरेंट? बिकॉज एनिमल सेल इज़ अ फार मोर कम्प्लेक्स बॉडी. उन्होंने एक्टिव काम करने होते हैं, उनको डाइजेशन भी करनी होती है, उन्होंने मूवमेंट भी करनी होती है. तो इसके लिए उनको कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर दिया गया है. उनका लाइफ प्रोसेस है दैट इज़ मच मोर डिफिकल्ट देन दैट ऑफ प्लांट सेल. इसीलिए एनिमल्स की लाइफ स्पैन जो होती है दैट इज़ वेरी स्मॉल इन कंपैरिजन टू द प्लांट्स. ओके, नाउ द थर्ड एक्टिविटी. थर्ड एक्टिविटी इज ऑफ ऑस्मोसिस. थर्ड एक्टिविटी इज द 5.3 एक्टिविटी, डी शेलिंग द एग. ये क्या है? डेमो है एक ऑस्मोसिस का. इसमें क्या करना है हमें? डिजोल्व द शेल विद द हेल्प ऑफ डाइल्यूट HCl, हाइड्रोक्लोरिक एसिड. डिजोल्व द शेल दैट इज ऑफ विद डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड. HCl मीन्स हाइड्रोक्लोरिक एसिड, आपको याद रखना है. दैट इज मेड अप ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. द शेल इज मेड अप ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट, ये आपको याद रखना है. शेल इज मेड अप ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. द शेल इज मेड अप ऑफ द कैल्शियम कार्बोनेट. तो आपको क्या करना है? डिजोल्व करना है शेल विद द हेल्प ऑफ डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड. देन यू हैव टू पुट द सेल इन वॉटर, देन इन सॉल्ट सॉल्यूशन. इस एक्टिविटी का कॉन्क्लूजन क्या है हमारे पास? व्हाट इज द कॉन्क्लूजन ऑफ दिस एक्टिविटी? एंडोऑस्मोसिस टेक्स प्लेस इनसाइड द हाइपोटोनिक सॉल्यूशन एंड एक्सोऑस्मोसिस टेक्स प्लेस इन द हाइपरटोनिक सॉल्यूशन. जो हमारा ये नॉर्मल वाटर है, पहले हमने शेल को क्यों रिमूव किया? क्योंकि शेल है वो ऑस्मोसिस होने नहीं देगा, इसलिए शेल को हमें डिजोल्व करना पड़ेगा. दिस थिंग इज इंपॉर्टेंट कि शेल को कैसे डिजोल्व करते हैं. विद द हेल्प ऑफ डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड वी आर डिजोल्विंग द शेल. द शेल इज मेड अप ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. दिस क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट. द शेल इज मेड अप ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. एंड देन हम जब सेल को या एग को, बेसिकली यहाँ पे एग आना था, जब हम एग को वाटर के अंदर रखेंगे, एग सेल को, तो वो क्या कर जाएगा? इट विल स्वेल. स्वेल कैसे हो जाएगा? क्योंकि उसमें क्या हो रही है? एंडोऑस्मोसिस हो रही है, इसलिए सेल क्या हो जाएगा? स्वेल अप हो जाएगा. एंड जब हम इसको सॉल्ट सॉल्यूशन के अंदर रखेंगे तो वो क्या हो जाएगा? श्रिंक हो जाएगा. क्यों? क्योंकि दैट इज अ हाइपरटोनिक सॉल्यूशन एंड हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में एक्सोऑस्मोसिस होती है. दैट इज ऑल अबाउट द एक्टिविटी ऑफ ऑस्मोसिस. एक तो आपकी 5.3 एक्टिविटी है जो एग के बारे में जिसमें बात किया है. नेक्स्ट एक्टिविटी इज ऑफ नेक्स्ट एक्टिविटी है आपकी दैट इज रेजिंस एंड एप्रिकॉट्स. द फोर्थ एक्टिविटी इज रेजिंस एंड एप्रिकॉट्स. इनका भी बिल्कुल सेम है. एग जो एग शेल वाला बेसिकली है एक्टिविटी, ये हर बच्चे के लिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाइल्यूट होने के बावजूद भी नुकसानदायक है बच्चों के लिए. कई बार स्किन को एलर्जी हो जाती है, स्किन हार्म कर सकती है. सो बच्चों की जो कैपेबिलिटी होती है, हैंडलिंग कैपेबिलिटी इतनी अच्छी नहीं होती है. सो दैट इज़ अ रिस्की काइंड ऑफ एक्टिविटी. इसीलिए एक और एक्टिविटी दी है कि अगर ऑस्मोसिस समझ नहीं है तो बहुत ज़्यादा ईजी हमारे पास
और एक एक्टिविटी है रेजिंस. रेजिंस क्या होती है? किशमिश. ठीक है, किशमिश ले लो, रेजिंस. ठीक है, आप दाल भी ले सकते हो, चने भी ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो. ठीक है, बट इन द केस ऑफ चने एंड दाल ऑस्मोसिस हो जाएगी, एक्सो ऑस्मोसिस, बट इतने अच्छे से नहीं होगी. कैसे होगी ऑस्मोसिस ये मैं आपको बता देती हूँ. रेजिंस एंड एप्रिकॉट्स, आपने क्या करने हैं, दो बाउल्स लेने हैं. एक में आपने डालना है वाटर, एक में आपने डालना है सॉल्ट या शुगर सॉल्यूशन. वाटर के अंदर जो रेजिंस पड़े होंगे और सॉल्ट सॉल्यूशन के अंदर जो रेजिंस पड़े होंगे, आफ्टर 3 to 4 hours आप डिफरेंस देखना. ये क्या हो जाएंगे, बिल्कुल स्वेल अप हो जाएंगे. बिकॉज सिंपल वाटर इज हाइपोटोनिक. एंड क्या हो गई, एंडोऑस्मोसिस हो गई. एंडोऑस्मोसिस की वजह से क्या हो गई, कॉजेस एंडोऑस्मोसिस. एंड एंडोऑस्मोसिस की वजह से क्या हो गई, सेल की स्वेलिंग होगी, सेल स्वेल अप. इसमें क्या होंगे, इसमें जो रेजिंस पड़े हैं ना, ये बिल्कुल ही क्या कर जाएंगे, पिचक जाएंगे, बिल्कुल ही ज्यादा श्रिंक हो जाएंगे. बिकॉज दिस इज अ काइंड ऑफ हाइपोटोनिक सॉल्यूशन एंड इट कॉजेज एक्सोऑस्मोसिस. एक्सोऑस्मोसिस मतलब पानी हमारा सारा बाहर निकल रहा है. एक्सोऑस्मोसिस की वजह से जो सेल है दैट श्रिंक्स. सेल श्रिंक्स, दैट इज ऑल अबाउट. That is all about the experiment of resins and apricot. Now we are having the next thing. जा रही है अबाउट द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. फोर्थ एक्टिविटी इज अबाउट द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. फोर्थ एक्टिविटी इज ऑल अबाउट द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. Find more about the electron microscope. Electron microscope is a kind of microscope used to visualize the detailed structure of the cell. This is our fifth activity. The detailed structure of the सेल. ये लाइट की जगह, लाइट माइक्रोस्कोप में लाइट यूज होती है एज अ सोर्स. इसमें क्या होती है, सोर्स ऑफ विजुअलाइजेशन इज आर इलेक्ट्रॉन्स. ओके, सो दैट वॉज ऑल अबाउट द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. इन द सिक्स्थ एक्टिविटी you are going to have a rio leaf. ठीक है, sixth activity is the activity about the rio leaf. We can also call it the rio leaf activity. And what does it tells?
it tells up about the plasmolysis. प्लाज्मोलाइसिस इज अ प्रोसेस इन विच जब प्लांट सेल को हम हाइपरटोनिक सॉल्यूशन के अंदर रख देते हैं तो क्या हो जाता है, सेल प्लांट सेल जो है वो प्लाज्मोलाइस हो जाता है, प्लाज्मोलाइस एंड डी प्लाज्मोलाइस भी हो जाता है. लेट मी टेल यू द प्रोसीजर, ऑल ओवर द प्रोसीजर हियर. प्लाज्मोलाइसिस श्रिंकेज ऑफ द प्रोटोप्लाज्म. प्लाज्मोलाइसिस इज श्रिंकेज ऑफ द प्रोटोप्लाज्म ऑफ प्लांट सेल व्हेन इट इज प्लेस्ड इन हाइपरटोनिक सॉल्यूशन. डीप प्लाज्मोलाइसिस क्या होता है? डीप प्लाज्मोलाइसिस मीन्स प्लाज्मोलाइज्ड सेल कम्स बैक टू इट्स शेप. प्लाज्मोलाइज्ड सेल कम्स बैक टू इट्स शेप व्हेन taken out from the hypertonic solution. देखो कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जिसकी वजह से प्लांट्स, देखो पहले तो प्लांट्स फोटोसिंथेसाइज कर सकते हैं, उनके पास सेल वॉल है, उनके उनको लोकोमोशन की ज़रूरत नहीं है. और जिसकी वजह से प्लाज्मोलाइज्ड सेल एक प्रॉपर नॉर्मल सेल में, डी प्लाज्मोलाइज सेल में कन्वर्ट हो सकता है. ये भी एक प्रोसीजर है जिसकी वजह से द सर्वाइवल ऑफ द प्लांट सेल इज मोर इन कंपैरिजन टू द एनिमल सेल. इसमें क्या होता है, वी आर हैविंग अ रियो लीफ, वी आर हैविंग अ रियो लीफ एंड उस रियो लीफ के ऊपर हम सॉल्ट एंड शुगर सॉल्यूशन डालते हैं. दिस इज अ रियो लीफ सेल, वी प्लेस इट ऑन द स्लाइड. हम ये सेल को स्लाइड के ऊपर रख रहे हैं एंड उसके ऊपर क्या डाल रहे हैं, सॉल्ट एंड शुगर सॉल्यूशन, सॉल्ट और शुगर सॉल्यूशन. देन इसके ऊपर हम कवर स्लिप लगा देंगे एंड जब इसको माइक्रोस्कोप के अंदर हम विजुलाइज करेंगे, व्हेन वी विजुलाइज दिस थिंग तो ये हमें क्या दिखता है, वी फाइंड इट कि ये सेल क्या हो गया, प्लाज्मोलाइज हो गया. द सेल इज प्लाज्मोलाइज्ड. प्लाज्मोलाइसिस क्या होता है, सेल वॉल पानी को बाहर तो निकलने नहीं देती, एग्जोस्मोसिस तो होने नहीं दे रही है, तो इसी वजह से सारा प्रोटोप्लाज्म क्या हो गया, श्रिंक हो गया एक जगह पे एंड जो सेल है वो प्लाज्मोलाइज हो गया. एंड जब हम सॉल्ट सॉल्यूशन को निकाल देंगे वहाँ से तो सेल जो है दोबारा से डी प्लाज्मोलाइज हो जाएगा एंड नॉर्मल शेप में आ जाएगा. सो दैट इज अबाउट द रियो लीफ एक्टिविटी. एक और बात इन्होंने बोली हुई है, सॉल्ट एंड शुगर सॉल्यूशन, ओके दैट वाज ऑल. एक और बात इन्होंने बोली हुई है दैट ये तो नॉर्मल लीफ हमने ली, नॉर्मल लीफ के ऊपर हमने सॉल्ट एंड शुगर सॉल्यूशन डाला और उसको विजुअलाइज किया. व्हाट इफ वी बॉयल द रियो लीव्स, बॉइलिंग द लीव्स किल्स द सेल्स एंड द सेल्स आर डिस्ट्रॉयड. सेल्स आर डिस्ट्रॉयड तो नो प्लाज्मोलाइसिस. अगर हमारा सेल है जो पहले ही वो डिस्ट्रॉय हो गया तो उसमें प्लाज्मोलाइसिस कहाँ से होगी, कोई प्लाज्मोलाइसिस नहीं होगी. सो देयर इज नो काइंड ऑफ प्लाज्मोलाइसिस दैट कैन टेक प्लेस इनसाइड द सेल. ओके, दैट इज द रियो लीफ एक्टिविटी.
Now at last we are going to have the cheek cell activity. Last activity is the cheek cell activity. Cheek cell क्या कौन से होते हैं? These are the cheeks. Cheeks के अंदर से जब हम कोई भी forceps की help से cells बाहर निकाल लेते हैं उसको methylene blue. You have to remember the name of the stain. एक तो हमने किया था saffronin stain, iodine stain and the methylene blue. This is the stain that we are using in the cheek cells को visualize करने के लिए. वैसा सेम प्रोसेस करना है, स्लाइड के ऊपर रखना है, सेल्स को रखना है, स्टेन डालना है उसके ऊपर, देन कवर स्लिप रख देनी है एंड देन माइक्रोस्कोप के अंदर विजुलाइज करना है. जब माइक्रोस्कोप के अंदर विजुलाइज करते हैं तो हमें ये स्ट्रक्चर्स दिखते हैं. दीज आर द स्ट्रक्चर्स, पेंटागोनल, बेसिकली पेंटागोनल शेप्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं चीक्स के. ऐसे से हमें स्ट्रक्चर्स दिखेंगे विद अ प्रोमिनेंट स्टेन इन द सेंटर. प्रोमिनेंट स्टेन इन द सेंटर, दिस इज व्हाट इज न्यूक्लियस. ये बेसिकली एक टाइप का एनिमल प्लांट सेल, या एनिमल सेल है जिसमें हम एनिमल सेल को स्टडी करते हैं एंड डिफरेंस देख सकते हैं कि अनियन सेल्स में क्या डिफरेंस था एंड प्लांट एनिमल सेल में क्या डिफरेंस है. प्लांट सेल में अनियन सेल्स को विजुलाइज किया था, तो अनियन सेल्स वर टाइटली पैक्ड, दे वर हैविंग अ प्रॉपर शेप, दे वर कॉम्पैक्टली अरेंज इन द कंपैरिजन टू द चीक सेल्स. दे ऑल्सो हैड द सेल वॉल, बट चीक सेल्स जो है वो हमें ऐसे दिख रहे हैं. ठीक है, दीज आर द अनियन सेल्स and these are the cheek cells. This is the difference and these are all the activities that were included in your chapter, the fundamental unit of life. मैंने आपको सारी activities cover करा दी हैं, उसमें हमने क्या किया and what is the conclusion for that, क्या questions आपको NTSC में and boards में आ सकते हैं activity based. That was all about this class. I hope you liked it. Thanks for watching and go below in the description box for the notes. Thank you so much.